हेलो फ्रेंड्स, इन दिस वीडियो वी आर डिस्कसिंग 50 मेडिकल माइक्रोलॉजी एमसीक्यू इन माइक्रोलॉजी। यू कैन आल्सो वॉच अदर एमसीक्यू इन माइक्रोबायोलॉजी वीडियोस विद द माइक्रोबायोलॉजी प्लेलिस्ट लिंक इन डिस्क्रिप्शन। क्वेश्चन नंबर वन इज फूड पॉइजनिंग इज कॉज्ड बाई। फूड पॉइजनिंग इज कॉज्ड बाई क्लोस्ट्रिडम बोटुलिनम। कॉल क्लोस्ट्रिडम बोटुलिनम, ऑप्शन डी इज राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन इज कॉम्प्लेक्स स्पॉट विल डेवलप्ड इन। कॉम्प्लेक्स स्पॉट विल डेवलप्ड इन मीजल्स, ऑप्शन बी इज राइट, मीजल्स। नेक्स्ट क्वेश्चन इज वायरल डीएनए इज रेजिस्टेंट टू डीएनए ऑफ द होस्ट सेल बिकॉज इट कंटेन। वायरल डीएनए इज रेजिस्टेंट टू डीएनए ऑफ होस्ट सेल बिकॉज इट कंटेन 5-HMC, ऑप्शन ए इज राइट, 5-हाइड्रोक्सीमिथाइल साइटोसिन, ऑप्शन ए इज राइट। क्वेश्चन नंबर फोर इज विच ऑफ द फॉलोइंग इज एन एग्जाम्पल ऑफ लाइव वैक्सीन। Which of the following is an example of live vaccine? Is cholera, option C is right, cholera. Next question is triple toxoid vaccine gives protection against. Triple toxoid vaccine gives protection against whooping cough, tetanus and diphtheria, option C is right, whooping cough, tetanus and diphtheria. Question number 6 is higher dose of chloramphenicol affect the eukaryotic cell because higher dose of chloramphenicol affect the eukaryotic cell because they have mitochondria, option B is right. Question number 7 is AIDS is caused by. AIDS is caused by retrovirus, option A is right, retrovirus. Question number 8 is penicillin is a secondary metabolite, option B is right, secondary metabolite, option B is right. Question number 9 is the rejection of the organ transplant such as kidney transplant is an example of hypersensitivity. The rejection of an organ transplant such as kidney transplant is an example of immediate hypersensitivity, option A is right, immediate hypersensitivity. Question number 10 is listeriosis was disease. Listeriosis was food-borne disease. Listeriosis was food-borne disease. Question number 11 is pus-forming forms are called as pyogenic. Option B is right, pyogenic. Question number 12 is in ELISA technique, the antibodies are labeled by the, in ELISA technique, antibodies are labeled by alkaline phosphate, option B is right, alkaline phosphate. Question number 13 is a genetic disease characterized by a total or partial inability of synthesized globulin? Is a genetic disease characterized by a total or partial inability to synthesize globulin? Option B is right, agammaglobulinemia is a genetic disease characterized by a total partial inability to synthesize globulin, agammaglobulinemia, option B is right. Question number 14 is a study involving analysis of risk for genetic defect in a family is a study involving analysis of risk of for genetic defect in a family is genetic equilibrium, option D is right, genetic equilibrium. Next question is viral antigen are likely proteins and glycoproteins, option D is right, both A and B, proteins and glycoproteins. Next question is suitable assay method for antibiotic is end point determination assay, option C is right, end point determination assay. 17 is ELISA test is used for identify of AIDS. ELISA test is used for identification of AIDS. Next question, incubation period for infective hepatitis disease. Incubation period for infective hepatitis disease is 5 to 15 days. Option D is right. Next question is all of the following are bacteriostatic chemotherapeutic agent except. All of the following are bacteriostatic chemotherapeutic agent except bacitracin. Option A is right, vacitration. Next question is
काइनेटोसोम्स आर ऑब्जर्व्ड इन, काइनेटोसोम्स आर ऑब्जर्व्ड इन प्रोटोजोआ, ऑप्शन सी इज राइट, प्रोटोजोआ। नेक्स्ट क्वेश्चन इज बीटा लैक्टम रिंग इज प्रेजेंट इन, बीटा लैक्टम रिंग इज प्रेजेंट इन पेनिसिलिन, ऑप्शन बी इज राइट, पेनिसिलिन। नेक्स्ट क्वेश्चन इज एंटीबायोटिक प्रोड्यूस फ्रॉम स्ट्रेप्टोमाइसिस ओरिएंटेलिस इज, एंटीबायोटिक प्रोड्यूस फ्रॉम स्ट्रेप्टोमाइसिस ओरिएंटेलिस इज वैंकोमाइसिन, ऑप्शन सी इज राइट, वैंकोमाइसिन। नेक्स्ट क्वेश्चन इज द ड्रग ऑफ चॉइस फॉर डर्मल ओरल एंड वेजिनेशन कैंडिडेटलाइसिस इज, द ड्रग ऑफ चॉइस फॉर डर्मल ओरल एंड वेजिनल कैंडिडियासिस इज निस्टेटिन, ऑप्शन ए डी इज राइट, निस्टेटिन, ऑप्शन डी इज राइट। 24 इज बोटुलिज्म मींस, बोटुलिज्म मींस केमिकल कंटेमिनेशन ऑफ फूड, केमिकल कंटेमिनेशन ऑफ फूड, ऑप्शन सी इज राइट। 25 इज क्लोरोमेफेनिकॉल इज ऑब्टेंड फ्रॉम, क्लोरोमेफेनिकॉल इज ऑब्टेंड फ्रॉम स्ट्रेप्टोमाइसिस बेनेजुएलाई, ऑप्शन बी इज राइट, स्ट्रेप्टोमाइसिस बेनेजुएलाई। 26 इज स्ट्रेप्टोमाइसिन इज ऑब्टेंड फ्रॉम, स्ट्रेप्टोमाइसिन इज ऑब्जर्व फ्रॉम स्ट्रेप्टोकोकस स्पीसीज, स्ट्रेप्टोकोकस स्पीसीज। 27 इज द ट्रीटमेंट रिक्वायर्ड फॉर स्मॉल बॉडीज ऑफ वाटर इज, द ट्रीटमेंट रिक्वायर्ड फॉर स्मॉल बॉडीज ऑफ वाटर इज डिसइनफेक्शन, फिल्ट्रेशन, प्यूरिफिकेशन, ऑप्शन डी इज राइट, ऑल ऑफ दीज, ऑप्शन डी इज राइट, ऑल ऑफ दीज। 28 इज सरफेस रोपिनेस इज कॉज्ड बाई, सरफेस रोपिनेस इज कॉज्ड बाई एल्कलीजेंस विस्कोलैक्टिस, एल्कलीजेंस विस्कोलैक्टिस, ऑप्शन ए इज राइट। 29 इज सेप्टिकेमिया इज, सेप्टिकेमिया इज मल्टीप्लीकेशन ऑफ बैक्टीरिया एंड टॉक्सिन्स इन ब्लड, मल्टीप्लीकेशन ऑफ बैक्टीरिया एंड टॉक्सिन्स इन ब्लड। नेक्स्ट क्वेश्चन इज इन एड्स कैपोसिस सरकोमा मे रिस्पॉन्ड टू, इन एड्स कैपोसिस सरकोमा मे रिस्पॉन्ड टू एल्फा इन्फ्रॉन, ऑप्शन सी इज राइट, एल्फा इन्फ्रॉन। क्वेश्चन नंबर 31 इज सिप्रोफ्लॉक्सेसिन एक्ट्स बाई इनहिबिटिंग, सिप्रोफ्लॉक्सेसिन एक्ट्स बाई इनहिबिटिंग डी एन ए जायरेज, ऑप्शन डी इज राइट, डी एन ए जायरेज। नेक्स्ट क्वेश्चन इज लाइम डिजीज इज कॉज्ड बाई, लाइम डिजीज इज कॉज्ड बाई स्पोरोशिएट, ऑप्शन सी इज राइट, स्पोरोशिएट। 33 क्वेश्चन इज टॉक्सिस शॉक सिंड्रोम इज कॉज्ड बाई, टॉक्सिस शॉक सिंड्रोम इज कॉज्ड बाई स्ट्रेप्टोकोकस ऑरियस, स्टेफिलोकोकस ऑरियस, ऑप्शन बी इज राइट। 34 इज ब्लैक वाटर फीवर इज कॉज्ड बाई, ब्लैक वाटर फीवर इज कॉज्ड बाई प्लाज्मोडियम फैल्सीपेरम, ऑप्शन बी इज राइट, प्लाज्मोडियम फैल्सीपेरम, बी इज राइट। 35 क्वेश्चन मेंटॉक्स टेस्ट डिटेक्ट, मेंटॉक्स टेस्ट डिटेक्ट माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस, ऑप्शन ए इज राइट, एम ट्यूबरक्लोसिस, माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस। 36 इज द एंटीबायोटिक एक्टिंग ऑन सेल वॉल इज, एंटीबायोटिक एक्टिंग ऑन सेल वॉल इज बैक्ट्रेशन, पेनिसिलिन, साइक्लोस्पोरिन, ऑल ऑफ दीज, ऑप्शन डी इज राइट, ऑल ऑफ दीज, बैक्ट्रेशन, पेनिसिलिन, साइक्लोस्पोराइन, ऑप्शन डी इज राइट, ऑल ऑफ दीज। 37 इज एफ्लाटॉक्सिन इज प्रोड्यूस्ड बाई, एफ्लाटॉक्सिन इज प्रोड्यूस्ड बाई एस्पर्गिलस स्पीसीज, ऑप्शन ए इज राइट, एस्पर्गिलस स्पीसीज। 38 इज पेनिसिलिन इज डिस्कवर्ड बाई, पेनिसिलिन इज डिस्कवर्ड बाई फ्लेमिंग, एलेक्जेंडर फ्लेमिंग, ऑप्शन ए इज राइट, एलेक्जेंडर फ्लेमिंग। 39 इज एंटीबायोटिक्स यूज इन कॉम्बिनेशन में डेमोन्स्ट्रेट, एंटीबायोटिक यूज इन कॉम्बिनेशन में डेमोन्स्ट्रेट सिनर्जिज्म एंड एंटाजिनिज्म, सिनर्जिज्म एंड एंटाजिनिज्म, ऑप्शन सी इज राइट, बोथ। नेक्स्ट क्वेश्चन इज द ड्रग ऑफ चॉइस इन एनाफाइलैक्टिक शॉक इज, द ड्रग ऑफ चॉइस इन एनाफाइलैक्टिक शॉक इज एपिनेफ्राइन, ऑप्शन सी इज राइट, इपिनेफ्राइन, ऑप्शन सी इज राइट।
41 इज ड्रग ऑफ चॉइस फॉर ट्रीटमेंट ऑफ माइकोप्लाज्मा इन्फेक्शन इज, ड्रग ऑफ चॉइस फॉर ट्रीटमेंट ऑफ माइकोप्लाज्मा इन्फेक्शन इज टेट्रासाइक्लाइन्स एंड एथ्रामोशाइन। ऑप्शन सी इज राइट, टेट्रासाइक्लाइन एंड एरिथ्रोमाइसिन। एरिथ्रोमाइसिन ऑप्शन सी इज राइट, ए एंड बी। क्वेश्चन नंबर 42 इज ए नंबर ऑफ वायरसेस आर नॉन टू इन्फेक्ट माइकोप्लाज्मा कॉल्ड, ए नंबर ऑफ वायरसेस आर नॉन टू इन्फेक्ट माइकोप्लाज्मा आर कॉल्ड माइकोप्लाज्मा फेजेस। ऑप्शन बी इज राइट, माइकोप्लाज्मा फेजेस। 43 इज द फॉलोइंग आर ट्रू अबाउट रिकेट्सिया, द फॉलोइंग आर ट्रू अबाउट रिकेट्सिया इज, इट कॉजेज हीमोलाइसिस इन ह्यूमन बींग, इट कॉजेज हीमोलाइसिस इन ह्यूमन बींग। ऑप्शन डी इज राइट, द कॉजेटिव एजेंट ऑफ स्क्रब टाइफस, द कॉजेटिव एजेंट ऑफ स्क्रब टाइफस इज आर ऑरेंटेलिस। ऑप्शन सी इज राइट, आर ऑरेंटेलिस। नेक्स्ट क्वेश्चन इज लिम्फोग्रेनुलोमा, लिम्फोग्रेनुलोमा बेनेरम एल जी बी इज सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज इज कॉज्ड बाई, एल जी बी इज ए सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज इज कॉज्ड बाई सी ट्रैकोमैटिस, सी ट्रैकोमैटिस। ऑप्शन बी इज राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन इज इंट्राडर्मल टेस्ट एम्प्लॉयड फॉर डायग्नोसिस ऑफ एल जी बी, इंट्राडर्मल टेस्ट एम्प्लॉयड फॉर डायग्नोसिस ऑफ एल जी बी इज फ्री टेस्ट। ऑप्शन ए इज राइट, फ्री टेस्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन इज विच एलगाई इज पैथोजेनिक टू ह्यूमन, विच एलगाई इज पैथोजेनिक टू ह्यूमन इज प्रोटोथेका। ऑप्शन डी इज राइट, प्रोटोथेका। 48 इज एरिथ्रोमाइसिन इज ऑब्टेंड बाई, एरिथ्रोमाइसिन इज ऑब्टेंड बाई एस एरिथ्रेरियस। ऑप्शन डी इज राइट, एर्थ एरिथ्रेरियस। 49 इज कॉमन कोल्ड इज कॉज्ड बाई, कॉमन कोल्ड इज कॉज्ड बाई कोरोना वायरस। ऑप्शन बी इज राइट, कोरोना वायरस। क्वेश्चन नंबर 50 इज द लास्ट क्वेश्चन ऑफ दिस वीडियो, इफ यू फाउंड दिस वीडियो हेल्पफुल फॉर यू प्लीज लाइक दिस वीडियो एंड सब्सक्राइब अवर चैनल फॉर मोर वीडियो अपडेट्स। क्वेश्चन इज द कॉजेटिव एजेंट ऑफ कंजक्टिविटिस, द कॉजेटिव एजेंट ऑफ कंजक्टिविटिस इज एडिनो वायरस। ऑप्शन ए इज राइट, एडिनो वायरस। थैंक यू फॉर वॉचिंग।